बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहमान मिनी फार्म हाउस की टीम व्यूअर्स आज हज़रो बर्ड्स मार्केट में हर हफ्ते की तरह ये देखें सामने मुर्गे परिंदे वगैरह। मैं देखें व्यूअर्स माशाल्लाह आज हमारी विजिट परिंदों वाली साइड है। देखें लक्का कबूतर, देखें कश, व्यूअर्स ये कबूतर वाला सेक्शन है। तेरा मामा मापा चार गई, तेरा मामा दे गई माँ। व्यूअर्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें और कमेंट दें। व्यूअर्स मिनी फार्म हाउस की टीम ये देखें कॉकटेल्स, पिजन्स, ओवरव्यू देखें जो अखबार मंडी के। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें और कमेंट दें। आपको इंशाल्लाह नई नई वीडियो मिलेंगी। ये देखें फार्मी मुर्गियाँ, पिजन्स देखें वाइट कलर में। व्यूअर्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें और कमेंट दें। ये देखें आपको आसिफ खान के स्टॉल पर हम लेके आए ग्रीन पैरेट्स। आसिफ भाई सर बिस्मिल्लाह। ये देखें ग्रीन कॉकटेल, फिशर्स वगैरह, बजरी, ये कनेरी देखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें, शेयर करें और कमेंट करें। ये देखें मेडिसिन वगैरह ये मिलती हैं।
सकते हैं आप जावा। और ये पिजन्स क्या ओपन करो बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह ठीक है। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें, बेचना नहीं आता शेयर करें और कमेंट करें। इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। ये देखिए मेडिसिन नहीं था फाइनल दिल में ठगी उनके तो ठगी दे तेरे वास्ते दिल में बिस्मिल्लाह। ओके व्यूअर्स, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। ये हजरो मंडी का ओवरव्यू है। ओके अल्लाह हाफिज़।